101 चल रहा है और भाई साहब मैं इसको बचा ही नहीं पा रहा हूँ। बताओ भाई कैसे भी कैसे करूँ, ये भाई मक्की पक्की आके हमको मार दे रहा है। अब भाई दिक्कत वाली बात ये है कि भैया नीचे है दोस्तों केमिकल और ऊपर है मधुमक्खी, वो भी एक एक नहीं दो दो। अब भाई हमको इस कुत्ते के बच्चे को बचाना ही है क्योंकि ये हमारा प्रजाति से बिलोंग करता है, तो हम जो भी टेक्निक लगा रहे हैं सबके सब फेल हो रहा है। और भाई साहब मैंने ये शब्द लगा लिया कि आज मैं ये कंप्लीट नहीं किया तो आप लोग लाइक कोई नहीं करना, ठीक है? कंप्लीट करूंगा तो ही लाइक करना, ये शायद कंप्लीट नहीं हुआ। देखो यार हमको 3 स्टार भी लेनी है और कुत्ते के बच्चे को बचाना भी है और साथ में आपका लाइक सब्सक्राइब भी लेनी है। और अबे छोटा सा छेद है साइड में।